चलिए बनाते हैं बचे हुए उपमा से बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे बचा हुआ उपमा। इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा नमक डाल देंगे, 2 चम्मच डालेंगे इसमें हम बेसन और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे। इस तरह से मिक्स कर लेना है। हाथों पे तेल लगाएंगे और इसे टिक्की का शेप दे देंगे। पैन में हम तेल गर्म करेंगे, टिक्की को डाल के अच्छी तरह से सेक लेंगे क्रिस्पी हो जाने तक। टिक्की क्रिस्पी हो जाए इसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। अब टोमेटो केचप के साथ इसे हम सर्व कर लेंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।